हम सर सिक्योरिटी भी देने को तैयार है। सिक्योरिटी से इनका घर थोड़ी चलेगा। मैं पैसा भी देके बैठा हुआ हूँ और मैं टीनेंट भी हूँ, मैं खाली भी कर दूं और मेरा डिफेंस भी स्ट्राइक ऑफ हो जाए, सब कुछ मेरे खिलाफ हो जाए सर। अभी तो ये सिर्फ रेंट के ऊपर है, मैं रेंट के बारे में आपको इतना बता दूं सर सिर्फ। चलिए 54 का भी आपको, यू आर एंटाइटल फॉर प्रोटेक्शन, तो यू विल बिकम ओनर ऑफ द प्रॉपर्टी, योर मनी व्हिच यू हैव पेड इन एडवांस इज लायबल टू बी एडजस्टेड अंडर द रेंट, तो योर लायबिलिटी टू पे रेंट इज देयर। मेरा स्टेटस टीनेंट का है क्या है या नहीं, ये तो फाइनल हियरिंग का मैटर है सर। आज मेरे को रेंट भरना है या नहीं भरना, ये अदरवाइज मतलब सर या तो उस एग्रीमेंट को दरकिनार कर दिया जाए, मेरा निवेदन है। अगर इनका कहना है कि हम तो एग्रीमेंट को नहीं मान रहे, बजाय रेंट मेरे को भरने के लिए फोर्स करने के, उसके अगर हम सेट ऑफ करें और अगर फाइंडिंग आती है कि आई एम नॉट लायबल टू पे रेंट एट द टाइम ऑफ फाइनल हियरिंग, तो वो मेरे फेवर में होगा। अदरवाइज माय लॉर्ड डिक्री कैन बी पास्ड अंडर 12(1)(a) आल्सो माय लॉर्ड। उसके पहले 13(6) भी आता है ना? 13(6) नहीं आएगा सर, मैं भी तो ह्यूज मनी देके बैठा हूं सर। तो पाजी सर प्रॉपर्टी भी तो एंजॉय कर रहे हैं सर? प्रॉपर्टी एंजॉय कर रहा हूं, पैसे के बदले में कर रहा हूं सर, वही तो मेरा कंटेंशन है एप्लीकेशन। आप बैठे बैठे कर सकते हैं। मेरा टू डेट 89 मंथ्स नो रेंट हैज बीन पेड। सिंस यू आर नॉट डिपॉजिटिंग रेंट, बीइंग अ टेनेंट यू ट्राई टू परचेस द प्रॉपर्टी बाय वे ऑफ एग्रीमेंट। यस सर। आइए बोलिए। आप बैठे बैठे कर सकते हैं, बैठे बैठे कर लीजिए, थोड़ा इस तरफ चेयर लगा लीजिए। सर आई रेफर टू IA नंबर 5908 ऑफ 2019। अपील एडमिट होगी? यस सर, अपील एडमिट। मेरा टू डेट 89 मंथ्स नो रेंट हैज बीन पेड एंड देयर हैज बीन कंटीन्यूअस डिफॉल्ट इन पेमेंट ऑफ रेंट, not only once or twice, continuous yes. number of defaults. Your suit has been dismissed, it's a second appeal. Sir, your reversal ka hai? Sir, suit was decreed, appeal at court has been. Appeal, court has set aside the decree passed by the trial court and now this appeal has been admitted. And since... You are not depositing rent. Sir, main bata deta hun, sir, depose kar dein ek baar. Facts dekhna padenge sir, thode se uske. There are some peculiar facts in the case. No, no, you are not tenant. That's what you wanted to say, man. And that is the finding given by the appellate court. That's why the suit has been dismissed. You have been declared owner? Yes, man. In possession of the suit premises on the basis of admittedly an agreement to sell, man. Admittedly. Man, besides the co-rental agreement between the two parties, that if he If he ready to purchase this property for this amount, earnest money was paid about 25 lakhs earnest money was given, and in the agreement it was there that if he does not fail to comply with the agreement, then the earnest money will be forfeited. Now, if he is not, there was a receipt and the lord and tenant. Now, if that agreement apart, agreement has not been honored, therefore, if it is not honored, then the lord and tenant relationship will continue. And they have not paid my lord a single penny. Yes. My lord, he is 80 years old, the plaintiff. Anything? Yes, sir. You were depositing rent during pendency of suit or appeal? During pendency of suit. You were depositing rent. And we had a stand, my lord, to save ourselves from the clutches of 13(6), we had to deposit during suit, my lord. We had taken a stand there also that an agreement to sell was executed between the plaintiff and the defendant, my lord. And under that agreement to sell, around 74 lakhs were to be paid, which we have paid fully. Now, we came up with this defense. This defense was not considered properly and the suit was decreed. We filed first appeal. Now, my lord, may kindly see the findings of first appellate court in para 15
on internal page number 31 of the compilation. You have not filed suit for special performance. We have not filed, Malot. But the fact remains, Malot, that we are entitled to protect our possession under 53A. Before execution of agreement to sale. Yes, Malot. You were in possession as a tenant. No, after agreement to sell. Being a tenant, you try to purchase the property by way of agreement. Yes, sir. So how your status will change after execution of agreement? Because, Malot, there was a condition, Malot, in the agreement to sell, Malot, that, Malot, the tenancy now comes to an end. And there were no... How long that agreement to sale will continue without filing civil suit for a specific performance of contract? Malot, but... That agreement has forfeited now. Yes, Malot. But so you have reverted back to your status of tenant? No, that is what the finding is, Malot, that I am trying to say, Malot. That the finding is that there is no further condition in the agreement that if the agreement is not honored, I will again become a tenant, my lord. My lord, by operation of law. What I want to submit is once it is admitted fact, my lord. Once it is admitted fact, my lord, that the agreement has been executed, then my lord, I am entitled to protect my possession under 53A of the TP Act, my lord. How long? Lifelong. They have to file a suit for possession, not for eviction, my lord, under MP Promotion Control Act. There are several judgments. During final hearing, I would be placing reliance, my lord. Abhi to ye sirf rent ke upar hai. Main rent ke baare mein aapko itna bata dun, sir, sirf ki ye 13(6) ki inhone application likhai. Chaliye 54 ka bhi aapko you are entitled for protection. So you will become owner of the property. Sir, what I wanted to say is we had taken no objection. Your status is still a tenant. What I wanted to say is if that then, if I am unless you say my advance money, please Mr. Math, your money which you have paid in advance is liable to be adjusted under the rent. That's what I have given the application, my lord. Here also I have given the application, my lord. So your liability to pay rent is there. Sir, नहीं सर, अगर ये finding आई है कि ये पैसा जो इन्होंने मेरे से प्राप्त किया इनके पास ही है आज भी. ये पैसा तो यही रिटेन किए हुए सर. मैं पैसा भी देके बैठा हुआ हूँ और मैं टीनेंट भी हूँ, मैं खाली भी कर दूं और मेरा डिफेंस भी स्ट्राइक ऑफ हो जाए, सब कुछ मेरे खिलाफ हो जाए सर. अब आप एक कंसीडर करें सर, जो फाइंडिंग है मैं आपके सामने फाइंडिंग पढ़ देता हूँ. सर, मैं आपको सिर्फ इतना बताना चाह रहा हूँ कि इन्होंने 13(6) की एप्लीकेशन दी. तीन एप्लीकेशन मैंने भी फाइल की है सर, आप वो देखें. 3796/22 जब एडमिटेड फैक्ट है कि पैसा इनके पास में है, तो मैं कह रहा हूँ कि मेरे को मेरा स्टेटस टीनेंट का है कि है या नहीं, ये तो फाइनल हियरिंग का मैटर है सर. आई विल डिमोन्स्ट्रेट द रेलेवेंट प्रोविजंस और व्हाट एवर आई वांट टू से. आज की तारीख में जो एप्लीकेशन लगी है वो लगी ये है कि आप 13(6) में रेंट भरने के लिए लायबल है. मेरा कहना है, मेरी आप आइए देखेंगे 3796 फॉर सेटिंग ऑफ द रेंट फ्रॉम एडवांस विच यू आर रिटेनिंग. मैंने एप्लीकेशन दी है सर उसकी. और मैं ये भी बोल रहा हूँ कि 105 में क्वेश्चन एक और अराइज होता है, उसकी आइए मैंने 3795/22 दी है. Yes. और सर इसके बाद में आप देखेंगे कि ये जो एप्लीकेशन थी मेरी सेट ऑफ रेंट का, इसका इन्होंने भी रिप्लाई पेश किया एंड दे एडमिटेड द फैक्ट दैट मनी इज लाइंग विद देम. अब सर मेरा अगर पैसा उनके पास में है और पैसा उनके पास में होने के बाद में ये फाइंडिंग है कि एग्रीमेंट एग्जीक्यूट हुआ था, खुद ही बोल के आए, तो उसके बाद में सर मेरा जो स्टेटस है टीनेंट का है या नहीं, ये तो अभी डिपेंड करेगा सर व्हाट एवर फाइंडिंग कम्स फ्रॉम दिस ऑनरेबल कोर्ट. मैं आज मेरे को रेंट भरना है कि नहीं भरना, ये अदरवाइज मतलब सूट अपील इज फॉर कंटिन्यूएशन ऑफ सूट. इवन इन सूट यू कम अप विद द डिफेंस दैट कि यू आर नॉट टेनेंट, यू आर अ शेयर प्रॉपर्टी और यू आर बिकम ओनर ब्ला ब्ला, इवन देन यू आर लायबल टू डिपॉजिट द रेंट. बट मतलब द सेम स्टेटस कंटिन्यूज हियर आल्सो. But my lord, what I wanted to contend is, my lord, that once a finding has been... If they have not filed a suit for possession, you have also not filed a suit for return of that money. No. Nahin, sir. Neither suit for specific performance nor return of money. No. Sir, return of money, so main agar suit for specific performance lagaunga, to usi mein alternative meri prayer rahegi return of money ki. If you want to include that money in this suit also, then you will get a... You will have to deposit. तो सर मेरा जो पैसा जमा है ऑलरेडी जो वापस नहीं किया है सर, या तो उस एग्रीमेंट को दरकिनार कर दिया जाए, मेरा निवेदन है. अगर इनका कहना है कि हम तो एग्रीमेंट को नहीं मान रहे, तो आप टेनेंट हुए नहीं, तो अभी सर ये अंडर कंसिडरेशन है. या अगर एग्रीमेंट को पूरा दरकिनार कर दिया जाए तो मेरा पैसा तो है ना सर, तो मैंने एप्लीकेशन वही दी कि तब तक आप अपील के डिस्पोजल तक बजाय रेंट मेरे को भरने के लिए फोर्स करने के उसके अगेंस्ट सेट ऑफ करें. और ये फाइंडिंग आती है कि आई एम नॉट लायबल टू पे रेंट एट द टाइम ऑफ फाइनल हियरिंग, तो वो मेरे फेवर में होगा. अदरवाइज माय लॉर्ड, डिक्री कैन बी पास्ड अंडर 12(1)(a) आल्सो माय लॉर्ड, इफ अपील इज द कंटिन्यूएशन ऑफ सूट.
उसके पहले 13(6) भी आता है ना? नहीं आता है सर, लेकिन वो 13(6) इन पिक्यूलर फैक्ट्स ऑफ सर, इन पिक्यूलर फैक्ट्स ऑफ दिस केस में नॉट 13(6) नहीं आएगा सर। क्यों नहीं आएगा? क्योंकि मेरा पैसा है, मेरा पैसा इनके पास में है सर, मैं भी तो ह्यूज मनी देके बैठा हूँ सर। तो पाजी सर प्रॉपर्टी भी तो एंजॉय कर रहे हैं सर? प्रॉपर्टी एंजॉय कर रहा हूँ, पैसे के बदले में कर रहा हूँ सर, वही तो मेरा कंटेंशन है एप्लीकेशन में। सिर्फ सर उसके आधार पे सूट डिसमिस नहीं हुआ, दूसरी फाइंडिंग भी है सर, वो भी आप देखेंगे सर, पैरा 26 से देखेंगे सर आप, अपीलेट कोर्ट जजमेंट पेज नंबर 34 ऑफ द कंपाइलेशन। मैं रीड मिलो, द अपीलेट कोर्ट हैज ऑब्जर्व इन दिस पैरा मिलोट दैट द रिलेवेंट रिक्वायरमेंट फॉर द प्लेंटिफ टू एवर इन द प्लेंट एंड स्टेट इन द प्लेंट that he does not have a alternative accommodation was not even mentioned in the plaint, my lord. And 12(1)(f) says that plaintiff first has to, my lord, subjectively plead, my lord, that he has no alternative accommodation. और पांच दुकानें और हैं, ये finding आई है। आप देखें sir para 26। उभय पक्ष द्वारा प्रस्तुत मौखिक एवं दस्तावेजी साक्ष्य का समूह परिशीलन किया गया। This is on the fifth floor. अपोलो टावर एमजी रोड खरगोन में वार्ड क्रमांक 16 मकान क्रमांक 120 पांच मंजिला है। उक्त अपोलो टावर में पांच दुकानें स्थित होना उभय पक्ष के प्रमाण से प्रकट होती हैं जो वादी के स्वामित्व की हैं, किंतु वादी ने अपोलो टावर में स्थित पांच दुकानों के विवरण का विवेचन अपने वाद पत्र में नहीं किया है। वाद पत्र में पांचों दुकानें किन किन व्यक्तियों के आधिपत्य में, ऐसा विवेचन वादी द्वारा वाद पत्र में नहीं किया गया, न ही इस संबंध में मुख्य परीक्षण में कुछ स्पष्ट साक्ष्य दिए है। सर बता के तो आए, सर तो बता के तो आए कि ये दुकान है बट नॉट सूटेबल, नो डाउट इट इज द चॉइस ऑफ द प्लेंटिफ मलॉट, आई एम नॉट, आई एम गोइंग डाउन टू दिस मलॉट, बट द फैक्ट रिमेंस दैट प्लेंटिफ हैज टू कम अप विद द प्लीडिंग दैट दीज आर द शॉप्स एंड दीज आर नॉट सूटेबल। 95 में 2500 रुपए प्रति दर्शन प्राप्त किया। अब ये पैरा 29 देखेंगे सर, 2011 में एग्रीमेंट हुआ है जी, 74 का पैरा 29 देखेंगे सर आप एक बार। मैं रीड नोट 29। वादी एवं प्रतिवादी के मध्य विवादित दुकान विक्रय करने का इकरारनामा प्रदर्शी 1 का दिनांक 1600 को संपादित होने से वादी एवं प्रतिवादी के मध्य मकान मालिक किराएदार संबंध नहीं रहे, बल्कि प्रतिवादी का आधिपत्य सौदा इकरारनामा के आधार पर दाविया दुकान में रहा है। प्रतिवादी ने प्रदर्शी 1 के बिक्री सौदा के आधार पर करारपूर्ति का दावा निर्धारित अवधि प्रस्तुत किया अथवा नहीं, इस पर निष्कासन के बाद में विचार किया जाना आवश्यक नहीं है, बल्कि देखना यह है कि क्या वादी को दाविया दुकान की सद्भावनापूर्ण वास्तविक आवश्यकता है अथवा नहीं। पैरा 30 ये इंपॉर्टेंट एक फैक्ट और आया सर, देखिए आप, इस संबंध में वादी ने अपने स्वयं के अन्य साक्षियों को साक्ष्य प्रस्तुत कर दाविया दुकान के स्वयं की उसके पुत्र के सद्भावनापूर्वक आवश्यकता बताई है। दाविया दुकान के ऊपर प्रतिवादी के भाई श्याम सुंदर के आधिपत्य में जो दुकान है उसको रिक्त करने के पृथक वाद वादी द्वारा प्रस्तुत किए गए हैं। प्रतिवादी के भाई श्याम सुंदर के विरुद्ध निष्कासन का दावा जयपत्रित होना वादी द्वारा स्वीकार किया गया है, किंतु उसकी अपील लंबित होना भी वादी ने स्वीकार किया है। जहाँ वादी एवं उसके पुत्र के व्यवसाय के लिए कोई दुकान रिक्त करने का जयपत्र प्राप्त हो जाता है तो यह उपधारणा की जाएगी कि वादी को उसके पुत्र के व्यवसाय की आवश्यकता की पूर्ति हो गई है। ये फैक्ट भी ये लोग छुपा के आए, हमने लाया कि ये दुकान खाली हो गई है, कम से कम प्लेंटिफ को प्लेंट में ये एवर तो करना चाहिए कि ये दुकान भी सूटेबल नहीं है मेरे लिए। इसके आगे देखेंगे सर आप पैरा 31 में, विवादित दुकान में प्रतिवादी ने वादी के अतिरिक्त अन्य किसी को मालिक होना नहीं बताया, दुकान दावे दुकान में बिक्री करार सौदे के आधार पर उसका आधिपत्य होना बताया। बिक्री करारनामा पदर्टी 1 के निष्पादन के पश्चात वादी एवं प्रतिवादी के मध्य नया किरायानामा निष्पादित नहीं हुआ, ऐसी दशा में वादी ने यह प्रमाणित नहीं किया है कि दाविया दुकान में प्रतिवादी उसका 3400 रुपये प्रतिमा की दर से किरायेदार हो गया है। इस संबंध पदर्शी 2 के सूचना पत्र के परिशीलन करने से स्पष्ट होता है कि सूचना पत्र के चरण 2 एवं 9 में ओवर राइटिंग की गई है। ये उक्त ओवर राइटिंग को सूचना पत्र देने वाले वादी के हस्ताक्षर नहीं है। सूचना पत्र के चरण क्रमांक 1600 में 3450 रुपये शब्दों में लिखा है, 100 शब्दों को विलोपित किया गया किंतु 50 रुपये यथावत अंकित है, अंकों में
3450 लिखा गया था, जिसे 50 को शून्य बनाया गया है। उक्त सुधार में भी सूचना पत्र देने वाले अभिभाषक के हस्ताक्षर नहीं है, इसलिए धारणा की जाएगी कि दवाई दुकान में प्रदर्शित 4 के अनुबंध अनुसार 3150 प्रतिमा की दर से ही प्रतिवादी किरायेदार सन 2010 में रहा है एवं नवीन किरायानामा निष्पादित नहीं होने से वादी यह प्रमाणित करने में असफल रहा कि प्रतिवादी दाविया दुकान में स्वयं से किरायेदार हो गया। मिस्टर वाले, सूट हैज बीन डिसमिस अंडर द प्रोविजंस ऑफ एमपी अकोमोडेशन कंट्रोल एक्ट, देयर इज नो एरियस ऑफ रेंट, नो बोनाफाइड, इट्स अ सूट अंडर एविक्शन एक्ट, व्हाई इज द टेनेंट इज नॉट लायबल टू डिपॉजिट द रेंट अंडर 13? दैट्स व्हाट आई एम ट्राइंग टू सबमिट माय लॉर्ड, दैट द कंटेंशन ऑफ द प्लेंटिफ दैट आई एम हिज टेनेंट एंड यू आर नॉट डिस्प्यूटिंग ओनरशिप सर। Now, sir, I'm sorry to interrupt, my lord. What I wanted to contend is, my lord, that once the agreement has been executed, the status of tenant doesn't remain, my lord. So then why the suit has been decided under accommodation? No, there is no bona fide. Let us consider one more situation, my lord. Suppose, my lord, I would not have been a tenant. You got decree set aside on three grounds. 12(1)(8) is not made out. 12(1)(c) is not made out. 12(1)(f) is not made out. So you are contesting the suit as a tenant. You got success in the first appeal, sir, as a tenant under Accommodation Control Act. Now you are thinking, I am not a tenant according to the court, my lord. I am saying I am not a tenant, my lord. Sir, at the time of final hearing, I would be demonstrating everything, my lord. But the fact remains that abhi jo application hai, whether I am required to deposit the rent or not. And then, why the first appellate court has given finding on 12(1)(a)(c) and this is a straight way said ki you are not. नहीं, उन्होंने merit पे भी dismiss किया ना सर, merit पे भी dismiss किया उन्होंने, और ये भी कहा कि आपका status tenant का नहीं है। सर मैं आपसे एक निवेदन और कर रहा हूँ सर, मैं आपको वही निवेदन कर रहा हूँ, आप एक सर सिचुएशन कंसीडर करें कि अगर ये मैं टेनेंट नहीं होता और मैंने इंडिपेंडेंट सौदा किया होता और वो सौदा अगर मैंने पेमेंट नहीं किया होता सपोज, या वो एग्रीमेंट ऑनर नहीं हुआ होता, मैंने पैसा दे दिया होता कुछ और एग्रीमेंट ऑनर नहीं होता तो, और पोजेशन ले लिया होता मैंने, तो इनके पास क्या रेमेडी थी सर सूट फॉर पोजेशन लाने की? That's what my condition in the suit is also, my lord, कि इनको eviction के अंडर में suit नहीं लाना था क्योंकि I am entitled to protect my possession under 53A of the TP Act, my lord. And your money is forfeited now, which you wanted to adjust as a rent. That sir, money has been forfeited now. Sir, because you have not filed a suit for special performance. सर forfeit, मैं अगर पूरा consideration देके बैठा हूँ तो forfeit क्यों होगी सर वो? क्योंकि sale deed executed. नहीं, time was not the essence of the contract कि आप registry कब करवाएंगे? कंसिडरेशन के लिए था सर, लेकिन रजिस्ट्री के लिए नहीं था। मैंने सपोज किसी पर फर्म का सूट नहीं लगाया लेकिन कंसिडरेशन पे कर रखा है तो सर फिर उसके लिए फिर क्या होगा सर? क्या होगा? गवर्नमेंट को लॉस हो रहा है स्टैंप ड्यूटी? नहीं सर, मेरे को टाइटल ट्रांसफर प्रॉपर्टी विदाउट पेइंग स्टैंप ड्यूटी सर टू द गवर्नमेंट सर, टाइटल ट्रांसफर जो होना था मेरे को सिर्फ वो नहीं हुआ है रजिस्ट्री के द्वारा, बाकी मेरा जो राइट है वो तो क्रिएट हुआ है सर, वो तो क्रिएट हुआ है। रजिस्ट्रेशन एक्ट हैज नो मेनू नो वैल्यू सर, मैं वो बोल ही नहीं रहा हूं सर, ये पॉइंट अभी सब नोटिस नहीं है, सब नोटिस ये है कि सर मेरे दे रहे हैं ना, गवर्नमेंट को स्टैंप ड्यूटी दे रहे हैं, यू हैव बिकम ओनर बिकॉज़ नो नो डिग्री ऑफ एविक्शन कैन बी पास अगेंस्ट यू। नहीं तो सर मैं तो तैयार हूं, अगर ये आप रजिस्ट्री कर दें, मैं फाइल अ सूट, पे कोर्ट फीस, गेट अ डिग्री ऑफ स्पेसिफिक परफॉर्मेंस। पर सर द लॉ प्रोवाइड्स कि मैंने अगर सूट नहीं भी किया दैट वुड नॉट कम इनटू माय वे लाइफ लॉन्ग अंडर 54 सर, अगर मैंने सूट फाइल नहीं किया है तो ये एविक्शन के अंडर में सूट फाइल करते हैं, ये तो कोई लॉ प्रोवाइड नहीं कर रहा सर। चलिए आई विल एग्जामिन इट। यस सी, एक फाइनल रिबटल में एक ही एग्रीमेंट की कॉपी रेफर कर रहे हैं जो प्रदर्श रिकॉर्ड पे हो, एग्जिबिट D1 है, जिसके अंदर स्पेसिफिक कंडीशन है दैट अमाउंट वुड बी फॉरफिटेड और कितने टाइम में पेमेंट देना है, वो एग्रीमेंट के पर आ रहा है उसके अंदर। नोटराइज रजिस्टर्ड भी नहीं है, और मैंने सर एक एप्लीकेशन ये भी दी है, मैंने उसी अपने रिप्लाई में भी लिखा है एप्लीकेशन में सेट ऑफ की कि मैं सिक्योरिटी भी देने को तैयार हूँ अगर इनको रेंट की इतनी चिंता हो रही है तो। केवल 8 लाख रुपए दिए हैं? नहीं नहीं सर, 8 लाख दिए, 16 लाख दिए, फाइंडिंग देखें सर आप अपीलेट कोर्ट की। इस एग्रीमेंट में केवल 8 लाख का? नहीं नहीं, वो बयाना था सर। सेल डीड क्यों नहीं? सर कंसिडरेशन तो दिया है मैंने, मेरा तो मेरा मेजर पार्ट तो मैंने प्ले किया है सर। सेल डीड क्यों नहीं हुई सर? सेल डीड अभी मैंने सूट नहीं लगाया, नहीं हो पाई इसलिए नहीं हुई सर।
सर 50 लाख पेमेंट का डिफॉल्ट है इसलिए नहीं ये इनका कहना है फाइंडिंग मेरे फेवर में फाइंडिंग है इसमें एडमिशन में 25 लाख तक का है एंड आई एम रेडी टू गिव द सिक्योरिटी इफ माय लॉर्ड सो डायरेक्ट्स माय लॉर्ड फॉर द रेंट क्या बिजनेस कर रहा है आप क्या बिजनेस है आपका ज्वेलरी का हम लोग से शॉप है हमारी अरे शॉप है काई की शॉप है शॉप ज्वेलरी की है सर ज्वेलरी की शॉप ज्वेलरी की शॉप बताइए जो बोलना चाह रहा हूँ वो ये बोलना चाह रहा हूँ की हम सर सिक्योरिटी भी देने को तैयार है सिक्योरिटी से इनका घर थोड़ी चलेगा सर ये इस अमाउंट पर डिपेंडेंट नहीं है इनके पास तो और भी दुकान है दूसरे बिजनेसेस है इनका घर इसके कारण नहीं चल रहा ऐसा तो नहीं है सर ऐसा ना इनकी प्लीडिंग है ना इनका कोई एविडेंस है मैंने अपनी एप्लीकेशन में लिखा है कि मैं सिक्योरिटी भी देने को तैयार मेरे भी तो बोना फाइड थोड़ा सा देखना पड़ेगा सर कि विक्रेता की होकर दुकान के सबके अंदर का वाटर दुकान का रिक्त रेंट then some time may be given to us to pay the rent my lord because we have been contesting my lord ha theek hai it can be done problem may I mention it